डॉक्टर साहब, मैं आपको दुनिया की बेस्ट तुलसी के बारे में बताना चाहता हूँ। जो 5 तुलसी है इसमें, और ये अपने नसों के अंदर ब्लॉकेज होता है, नसों के अंदर गंदगी आ जाती है ना, वो ब्लॉकेज होते हैं, तो फिर उसको हम रिमूव कैसे करेंगे। और ये हमारे पास थर्माकोल है, इसको अपन मिट्टी के अंदर गाड़ते हैं तो भी ये ना गलता नहीं है, पानी के अंदर डुबाते हैं तो भी ये गलता नहीं है। ये हमारे 5 तुलसी इसको गला के दिखाएगी। डॉक्टर साहब, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका डेमो दिखाता हूँ, अपने नसों के अंदर ब्लॉकेज हो जाती है उसको कैसे रिमूव करती है। देखो सर, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये गल रहा है। बिल्कुल। चीज बताइए, ये तो तुलसी है, बहुत बेस्ट है। ये हमारे शरीर में छोटे जो ब्लॉक जो हो जाते हैं नसों में, उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये हर पेशेंट को देनी चाहिए, तो सब बहुत अच्छी चीज़ है। इसका एक और डेमो करके दिखाता हूँ। हाँ, बताओ बताओ। गली तो बिल्कुल गल गया ये हमारे शरीर में पीने। सर, मैं आपको और तोड़ के दिखाता हूँ। हाँ जी, थोड़ा ये तो बहुत बेस्ट चीज़ है, समझिए। तो ये तो अच्छी चीज़ है। ये तो हमारे शरीर में इसको पीने से कितने तरह की बीमारियां ठीक हो जाएगी। इससे तो नसों में ब्लॉकेज वगैरह सब ठीक हो जाएंगे। ये तो बहुत अच्छी चीज़ है पंच तुलसी। तो ये हर पेशेंट को देनी भी चाहिए, बिल्कुल अच्छी चीज़ है, बहुत बढ़िया चीज़ है।